फ्रेंड्स ये हूँ पुतुड़ी जलप्रपात को जीवाई रास्ता फुलबाणी ठार मात्र 18 किलोमीटर डिस्टेंस रे ये जलप्रपात अच्छी लोकल लोक मैंने बहुत टे समय पाइले पिकनिक करती। आज आम जाऊँ रास्ता बहुत खराब अच्छी ये सुंदर टूरिस्ट प्लेस बोली कहते किंतु रास्ता बहुत कदर्य अच्छी गाड़ी मैंने जावाई तथापि आम गोटे नुआ जिन देखार इच्छा आम से जाऊँ से रास्ता घंच जंगल खसड़ा रास्ता पूरा वर्षा दिन रास्ता बहुत कदर्य हो जाऊ पूरा डेन्स जंगल अच्छी एपटे पूरा घाई भाया अच्छी राइट साइड रे लेफ्ट साइड रे पहाड़ आ डर भी लगुच ये सब जगह बाघ भी थी पारती कलरापतर बाघ भी थी पारती से आमको पाइले टिफिन करदे कि आम से सब जिन देखिए आज आम जाऊँ खुशी जाऊँ जगह देखा डीप जंगल बहुत लोग पिकनिक भी करती देखो केते डेन्स जंगल अच्छी लगी वर्षा दिन तो आहरी मजा होती दिन थर तो जा भल बर्तमान टाइम अराउंड 11 o'clock मॉर्निंग आम 4 जन सांग बहुत डेंजरस है टाइप रो रास्ता होती है जो बद्रीनाथ केदारनाथ आसी चुके जगह जावाक सुजोग पाइन देखो दिस वेलकम पुतुड़ी जलप्रपात गेट आम क्रॉस कलु बहुत डेंजर रोड है एकदम पूरा घाटी है पूरा तीख हो पूरा गाड़ी खसी जबार बहुत चांस अच्छी आगुरी जदि आउ कि गाड़ी आसे तेणु से क्रॉस कराटा भी बहुत कष्ट जहाँ आम ये गाड़ी साइड कलु टिके डाउन प्लेन भूमि भी नहीं सीटी तथापि ये आम साइड करके गाड़ी पार्किंग कलु एवं आम आगे टिके जलप्रपात आगू जंगल पूरा देखु अभी गाड़ी देखी चल देखो ये बहुत बढ़िया प्लेस एठारे पाइछ भी होती आम धीरे धीरे जाऊँ से वाटरफल पाखक जाऊँ जोर साउंड आसूँ देखते आसूँ मनोरम दृश्य गोटे भावना भी भल आसूँ मुनि ऋषि मैंने बेले एमती जगार से गोटे बसवास करेंगे प्रार्थना करेंगे तपस्या करेंगे आउे ये स्टूडेंट मैंने भी आसुँच आज कहीं आसी ना किंतु ये टाइम बहुत लोग आसती बोली शुणी आम शुणुचे देखते बहुत ब्यूटीफुल बहुत बाइज मैं स्वच्छ करके गहिर अच्छी बहुत डेंजर है पानी बहुत सुंदर अच्छे काच भाया पानी अच्छी बहुत सुंदर केते हाइट बेसी जोर होती मत लगे गुप्तेश्वर भी टाइप जमी गुप्तेश्वर लगे डेंजर एरिया देखते जो पानी पड़ी से एरिया को जावा कथा नहीं जो पानी पड़ी बहुत लोग जाती गाधती आगे खसी जबार चाहते बहुत स्लिपरी थाए एमती गोटे जगह मुझे पहरवा चेष्टा करें गोटे पूरा ठीक हो जाता से एक्सपीरियंस मोर अच्छी से जगह अच्छी बात नहीं बाहर फोटो उठातु मेमोरी रखु ब्यूटीफुल प्लेस से पिकनिक अच्छी आगे किसी पड़े की जगह अच्छी से गोटे घर भी अच्छे किसी समय रही भल लगे टे गहली में भल लगे कि आम आज को बेस लोग आसना घर को वेट कर आसवे खाली सांग लोग आसपार सब बड़े ट्रेन को अशोक मैंने 4 जन आसी ब्रह्मपुर बस टे टाइम पास करने रास्ता बहुत खराब था से जाओ ना कहीं के खराब रास्ता भर गोटे भल स्पट मिलला एकुटी आसवाटा भाई डेंजर जगह तो गाड़ी पंक्चर होगा लीक है बहुत डेंजर एरिया कॉलेज टाइम एमती आम बहुत गुटे जगह जाइए गोटे सेंटर रोषे कर खाଇବା तार भेलोसिटी कम जीरो ही बढ़िया प्लेस ठीक वेलकम टू पुतुड़ी जलप्रपात फुलबाणी ठार 18 किलोमीटर दूर में जलप्रपात सुजोग पाई फुलबाणी आसवाक हिमांशु अशोक बिटू 4 जन रास्ता बहुत खराब था किंतु से खराब रास्तार मजा मिलगला बहुत सुंदर जलप्रपात मजा पकाते
365 डेज 24/7 डेज पूरा पानी कितना आदमी है पानी बहुत क्लीन अच्छी मनोरम दृश्य देखो पहाड़ देखो पूरा डीप हाइट रे पहाड़ अच्छी डेंस पूरा अच्छी तो वर्षा दिन आहरी मजा लगे पूरा सब ग्रीनिश हो पानी पूरा पूरा ग्रीन ही अच्छी बहुत मनोरम दृश्य मत लगुला आगु बुलूसी मैंने ये जगह रही तपस्या कर गरम नथिला ठंडा भी नथिला सुंदर जगह देखा मिलना भल लगे आम ओडिशा भीतर भी एमती जगह अच्छी जे आम बेले बेले से जगह देखी पार्नु किंतु जदि भी कोई सुजोग मिले फुलवाड़ी आसवाक तो पुतुड़ी आसतु रास्ता हुए तो भल हो सुजोग पाइबे आसबा दृश्य को उपभोग करा गोटे डेंजर है से जगह रास्ता भल हो मझे मझे काम चली दूर देखो एंजय करूँ फोटो काढ़ू आउ निज मेमोरी रे निज आल्बम रे ये पानी आम पानी के पीवा चेष्टा कलु पानी रखी टेस्ट गाड़ी बहुत बढ़िया टेस्ट अच्छी ठंडा भी अच्छी मजा ले पानी छिटका मजा ले किसी बचपना चेष्टा कर वीडियो लंबा हम बोली बहुत इम्पोर्टाट क्लिप भी आम रखिली वीडियो खुशी लगे समय पैसा आम बर्तमान बाहर निजको भूली अलमोस्ट आम एठारे घंटे रही आज भी शीत दिन से लगे पथर स्लीपर होनी बट वर्षा दिन जगह बहुत डेंजरस पथर पथर को 2 मिनट बसिलु पथर को अच्छी थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग सी यू अगेन आशा कर जगह अपन मन को भल लगी मत भी बहुत भल लगे केतबे सुजोग मिले जब फुलवाणी जाते जगह जानते पुतुड़ी वाटरफॉल आप यूट्यूब में देखिपारे थैंक यू वेरी मच।